इतना उठ गया फिर दोबारा गिरा आधे घंटे में। मेरा बच्चा मर जाएगा, हम तो मर जाएगा। डालो डालो नाना डालो डालो फिर डालो एक कपड़ा लेगी नहीं जाता हमें की डांड डाली थी तब ते मर जा हमें की डांड डाली थी पापा ये मर जाते घर में ले जाएंगे माते घर में ले जाएंगे ये मर जाता हम इसकी जान भगा देते तब ते मर जाता हम तब पानी में गिरा जाए तब मर जाता फिर हम की डांड डाली थी। किसकी जान बचाई थी आपने? इसकी हेलो कैसे हो? जाता मैंने मुझको पकड़ा अब मैं घर में ले जाएगा बहुत मत देखकर कुछ होएगा ना बिना बिना गोल अभी तो मरता तभी मीनोक ये को पानी बता पापा इसका हमें खाना बन खिलाएंगे और मजा बनाएंगे और खाना खिलाएंगे और दूध पिलाएंगे और सुलाएंगे और चीजें खिलाएंगे और को मैं या को खिलाऊंगी कितना क्यूट है।